हकीम मोहम्मद सुहेल, हिकमा हर्बल वेलनेस एंड हिजामा सेंटर, ओखला, न्यू दिल्ली से। अगर आप सर्दी के अमराज मसलन नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गैस, एसिडिटी वगैरह से परेशान हैं, तो आप एक गिलास पानी में 5 से 7 लौंग और 1 से 1.25 इंच का दालचीनी का टुकड़ा, इनको पकाए दोनों को पानी में, और जब वो आधा रह जाए तो उसमें जो है बाद में आधा नींबू निचोड़ दे, वो आप पिए। 3 दिन आप पिएंगे, आप देखेंगे कि आपको कितना आराम मिला है, कितना फायदा आपको हुआ है। ऐसे हेल्थी टिप्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें